हेलो दोस्तों, नमस्ते, प्रणाम। आप सभी लोग कैसे हैं? उम्मीद कर रही हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अच्छे से होंगे। दोस्तों, आप सबके बीच मैं एक गीत सुनाने जा रही हूँ जो तिलक गीत है। आप लोग सुनना। अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना दोस्तों हमारी ये प्रस्तुति कैसी है। तिलकिया चढ़े बन्ना मंडप में आना, तिलकिया चढ़े बन्ना मंडप में आना, मंडप में आना बन्ना मंडप में आना, तिलकिया चढ़े बन्ना मंडप में आना, तिलकिया चढ़े बन्ना मंडप में आना। पापा का पैर छूना, मम्मी का पैर छूना, पापा का पैर छूना, मम्मी का पैर छूना, दोनों देंगे आशीर्वाद बना सदा खुश रहना, दोनों देंगे आशीर्वाद बना सदा खुश रहना, तिलकिया चढ़े बन्ना मंडप में, तिलकिया चढ़े बन्ना मंडप में आना, तिलकिया चढ़े बन्ना मंडप में आना। चाचा का पैर छूना, चाची का पैर छूना, चाचा का पैर छूना, चाची का पैर छूना, दोनों देंगे आशीर्वाद बना सदा खुश रहना, तिलकिया चढ़े बन्ना मंडप में आना, तिलकिया चढ़े बन्ना मंडप में आना। भैया का पैर छूना, भाभी का पैर छूना, भैया का पैर छूना, भाभी का पैर छूना, दोनों देंगे आशीर्वाद बना सदा खुश रहना, दोनों देंगे आशीर्वाद बना सदा खुश रहना, तिलकिया चढ़े बन्ना मंडप में आना, तिलकिया चढ़े बन्ना मंडप में आना, तिलकिया चढ़े बन्ना मंडप में आना। हमारी थोड़ी तबीयत गड़बड़ है दोस्तों, आप लोग सुनना। अगर अच्छा लगे आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताना हमारी ये तिलक गीत कैसी है। एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों, और मेरे भी चैनल को आगे से आगे बढ़ाइए और अपना प्यार दुलार आशीर्वाद दीजिए दोस्तों। आप सभी से राम राम।